ஸ்ரீ குருபியோ நமஹ. அனைவருக்கும் நமஸ்காரம். இன்று சஷ்டி, அதனால முருகப்பெருமானை போற்றி சொல்லக்கூடிய ஸ்கந்தலஹரி ஸ்தோத்திரம் பார்க்கலாம். அன்னை பராசக்தியின் அழகு வெள்ளத்தை சௌந்தர்ய லஹரி என்று ஆதிசங்கரர் பாடியுள்ளார். லஹரி என்றால் வெள்ளம், இதுவோ ஸ்கந்தலஹரி. கந்த கடவுளின் அன்பும் ஆற்றலும் அருளும் பெருமையும் வெள்ளமென இந்த ஸ்கந்தலஹரியில் போற்றி சொல்லப்பட்டுள்ளது. இது அனைத்து தடைகளையும் விரைவில் நீக்கி வேண்டுதல்களை நிறைவேற்றும் சக்தி வாய்ந்த ஸ்தோத்திரம். முருகன் என்றாலே அழகன், எனவே இதுவும் அழகு வெள்ளமே. நம்ம ஸ்கந்தலஹரி ஸ்தோத்திரம் பார்க்கலாம். ஸ்கந்தலஹரி. ஸ்ரீயை பூயா ஸ்ரீமத் சரவண பவத்வம் சிவசுதக பிரிய ப்ராப்தியை பூயா பிரதன கஜவக்த்ரஸ்ய சகஜ த்வயி பிரமுத்ரேகாத் பிரகடவசசா ஸ்தோத்து மனசா மயாரப்தம் ஸ்தோத்தும் ததிதமனுமன்யஸ்வ பகவன் நிராபாதம் ராஜச்சரதுதிதராகாஹிமகர ப்ரரூடஜ்யோத்ஸ்நாபாஸ்மிதவதன ஷட்கஸ்த்ரிநயனக புரஃப் பிராதுர்பூயஸ்புரது கருணா பூர்ணஹ்ருதயக கரோத் ஸ்வாஸ்த்யம் வை கமலதலிபிந்தூபமஹ்ருதி நலோகேன்யம் தேவம் நத ஜனக்ருத ப்ரத்யயவிதிம் விலோகே பீதானாம் நிகில பயபீதைக சரணம் கலௌ காலேப்யந்தர்ஹரசிதிமிரம் பாஸ்கர இவ ப்ரலுப்தானாம் போகேஷ்வபி நிகில போகான் விதரசி சிவஸ்வாமின் தேவஸ்ரித கலுஷ நிஷேஷன குரோ பவத்வாந்தத்வம் மிகிர சதகோடி பிரதிபட சிவ ப்ராப்தியை சம்யக் பலித சதுபாய பிரகடன த்ருவம் த்வத்காருண்யே கலிரபி கிருதி பூத விபவக அசக்தானாம் கர்மஸ்வபி நிகில நிஸ்ரேயஸ கிருதௌ பசுத்வக்ரஸ்தானாம் பதிரசி விபாஷத்வகலனே பிரசஸ்தானாம் பூம்நாம் நிதிரசி நிரோதா நிஜசுசாம் அசக்தானாம் கர்த்தா ஜகதி த்ருத சக்தி கில பவான் ருஷார்த்தானாம் ஹர்த்தா விஷயி விஷயானாம் கடயிதா த்ரிஷார்த்தானாம் காலே பரமமிருத வர்ஷி கண இவ மிருஷாஞானார்த்தானாம் நிகில விசிகித்ஸா பரிஹரோ விஷக்ரஸ்தானாம் த்வம் சகல பயஹர்த்தா விலசசி ரசாதிக்யம் பக்தைரதிகமதிகம் வர்தய விபோ பிரசீத த்வம் பூயஹ பிரகடய சிதானந்தலஹரீம் அசாரே சம்சாரே சதசதினலிப்தம் மம மனஹ குசீதம் பூயான்மே குஷலவதி நிஸ்ரேயசபதே மகாமூகாரண்யே விசரதி மனஸ்தன்னிமயன்னகந்தாம் நிஷேஷி குரு கருணையா த்வம் ஸ்நபயமாம் மகியோ மாஹாத்மியம் தவ மனன மார்கே ஸ்புரது மே மகஸ்தோ மாகாரே த்வயி மதிஜுஷிஸ்யாத் க்வணு தமஹ வலக்ஷாபம் ஸ்னிக்தம் வதன கமலேப்ய பிரசுமரம் மிலத்காருண்யார்த்ரம் மிருதித புவனார்த்தி ஸ்மிதமிதம் புலிந்தாபத்யஸ்ய பிரகட புலகோத்ரேக ஜனகம் தலதைன்யம் கேதம் ஹரது சததம் நசுர குரோ அதீதோ பிரம்மாதீன் கிருதிமுக கிருத காரணபதீன் க்ஷிதிஸ்தோயம் வர்ணிர்மருதசி வியத்த
तत्त्वमखिलं पतिकृत्याणां त्वं परिणतचिदात्मेक्षणवतां धृतिस्त्वं ध्यातः सन् दिशसि निजसायुज्य पदवीं त्वदात्मा त्वच्चित्तस्त्वदनुभवबुद्धिस्मृतिपतः त्वया व्याप्तं सर्वं जगदिदमशेषं स्थिरचरं सदा योगी साक्षात् भजति तव सारूप्यममलं त्वदायत्तानां किं न हि सुलभमष्टौ च विभवाः कति ब्रह्माणो वा कति कमलनेत्राः कति हराः कति ब्रह्माण्डानां कति च शतकोटिष्वधिकृताः कृताज्ञा सन्तस्ते विविधकृतिरक्षाभृतिकराः अतः सर्वैश्वर्यं तव यदपरिच्छेद्य विभवम् नमस्ते स्कन्दाय त्रिदश परिपालाय महते नमः क्रौञ्चाभिक्या सुरदलन दक्षाय भवते नमः शूरक्रूर त्रिदश रिपुदण्डाद्वर कृते नमो भूयो भूयो नतिकृदवने जागरवते शिवस्त्वं शक्ति त्वं तदुभयतमैक्यं पृथगसि स्तवेद्याने पूजा जपनियममुख्येष्वभिरताः भुवि स्थित्वा भोगान् सुचिरमुपभुज्य प्रमुदिताः भवन्ति स्थाने तत् तदनु पुनरावृत्तिविमुखाः गुरोर्विद्यां लब्ध्वा सकलभयहन्त्रीं जपपराः पुरश्चर्या मुख्यक्रमविधिजुषो ध्याननिपुणाः व्रतस्तैः कामौघैरभिलषित वाञ्छां प्रियभुजः चिरं जीवन्मुक् जगति विजयन्ते सुकृतिनः शरज्योत्स्नाशुभ्रं स्फटिकनिकुरुम्बाबरुचिरं स्फुरन्मुक्ताहारं धवलवसनं भावयति यः प्ररोहत्कारुण्यामृतबहुलधाराभिरभितः चिरं सिक्त त्मा वै स भवति च विच्छिन्ननिगडः वृथा कर्तुं दुष्टान् विविधविषवेगान् शमयितुं सुधारोचिष्कोटिप्रतिभटरुचिं भावयति यः अधः कर्तुं साक्षाद् भवति विनता सूणुमचिरात् द्विधत्ते सर्पाणां विविधविषदर्पापहरणं प्रवालाभापूरे प्रसरति महस्ते जगदिदं दिवं भूमिं काष्ठाः सकलमपि सञ्चिन्तयति यः द्रवीकुर्याचेत्रस्त्रिदशनिवहाणामपि सुखात् भुवि स्त्रीणां पुंसां वशयति तिरश्चामपि मनः नवाम्बोदश्यामं मरकतमणिप्रख्यमथवा भवन्तं ध्यायेद्यो भवति निपुणो मोहनविदौ दिविष्टाणां भूमावपि विविधदेशेषु वसतां नृणां देवानां वा वियति चरतां पत्रिपणिनां कुमारश्रीमं स्त्वां कनकसदृशाभं स्मरति यः समारब्धस्तम्भे सकलजगतां वा प्रभवति समस्तद्युस्तानां प्रबलपृतनानां सवयसां प्रमत्तव्याघ्राणां किटिहयगजानां च सपदि चटात्कारैः साकं सहकृतमहाधूमपटलः स्फुटाकारं साक्षात् स्मरति यदि मन्त्री सकृदपि हठादुच्चाटाय प्रभवति मृगाणां स पततां
पटुर्विद्वेषे स्याद्विधिरचितपाशं विघटयन् स्मरन् घोराकारं तिमिरनिकुरुम्बस्य सदृशं जपन् मन्त्रान् मर्त्यः सकलरिपुदर्पक्षपयिता सरुद्रेणौपम्यं भजति परमात्मन् गुह विभो वरिष्ठः साधूनामपि च नितरां त्वद्भजनवान् महाभूतव्याप्तं कलयति च यो ध्याननिपुणः सभूतैः सन्त्यक्तः श्रीजगति च योगेन सरसः गुहस्वामिन्नन्तर्दहरयति यस्त्वां तु कलयन् जहन्मायो जीवन् भवति स विमुक्तः पटुमतिः शिवस्वामिन् गौरीप्रियसुतमयूरासनगुहे त्यमुन्युक्त्वा नामान्य किल दुरितौ गां क्षपयति इहासौ लोके तु प्रबल विभवः सन् सुविचरन् विमानारूढोऽन्ति तव भजति लोकं निरुपमं तव श्रीमन्मूर्तिं कलयितु मनीषोऽहमधुना भवत्पादाम्बोजं भवभयकरं नौमि शरणम् अतः सत्याद्रीश प्रमथगणनाथात्मज विभो गुहस्वामिन् दीने वितनुमयि कारुण्यमणिशं भवायानन्दाब्दे श्रुतिनिकरमूलार्थमखिलं निगृह्य व्याहर्तुं कमलजमसक् तं तु सहसा ब्रुवाणस्त्वं स्वामि क्षितिधरपते देशिक गुरो गुहस्वामिन् दीने मयि वितनु कारुण्यमणिशम् अगस्त्य प्रष्टाणामल हृदयाब्जैकनिलयम् सकृद्वा नद्यातं पदकमलयुग्मं तव मया तथापि श्रीजन्तिस्थलनिलय देवेश वरद गुहस्वामिन् दीने मयि वितनु कारुण्यमणिशं रणेहत्वा शक्त्या सकलजनुजांस्तारकमुखान् हरिब्रह्मेन्द्राणामपि सुरमुनीनां भुवि नृणां मुदं कुर्वाणः श्रीशिवशिखरिणा तत्त्वमखिलां गुहस्वामिन् दीने मयि वितनु कारुण्यमणिशं शरद्राकाजैवातृक विमल षड्वक्त्र विलसद् विषड्बाहो शक् त्या विदलित महाक्रौञ्च शिखरिन् हृदा वास श्रीहल्लक गिरिपते सर्वविदुषां गुहस्वामिन् दीने मयि वितनु कारुण्यमणिशं महान्तं केकीन्द्रं वरद सहसारुह्य दिविशद् गणानां सर्वेषाम् अभयद मुनीनां च भजताम् बलरातिः कन्या रमण बहु पुण्या चलपते गुहस्वामिन् दीने मयि वितनु कारुण्यमणिशं महद्ब्रह्मानन्दं परशिवगुरुं सन्ततलसत् तटित्कोटिप्रख्यं सकलदुरितार्तिघ्नममलम् हरिब्रह्मेन्द्रामरगण नमस्कार्य चरणं गुहं श्रीसङ्गीत प्रियमहमन्तर्हृदि भजे इति श्रीस्कन्दलहरी सम्पूर्णं श्रीगुरुभ्यो नमः।